आज की रेसिपी है चिकन पुलाव की। तो चलिए शुरू करते हैं मज़ेदार सा चिकन पुलाव। सबसे पहले मैं कढ़ाई में पौना कप के करीब ऑयल लूँगी और उसके अंदर एक मीडियम साइज़ की प्याज स्लाइस करके उसको हल्का सा फ्राई कर लूँगी 1 से 2 मिनट। दरअसल जब प्याज सॉफ्ट हो जाए तो उसके बाद हम इसके अंदर साबुत गरम मसाले ऐड करेंगे, जिसके अंदर मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ 2-3 छोटी स्टिक्स दालचीनी की, 1 टेबलस्पून सूखा धनिया, 1 टेबलस्पून ज़ीरा, 1 टीस्पून साबुत काली मिर्च, 10 से 12 लौंग और 5 से 6 साबुत बड़ी इलायची। प्याज को हल्का सा गोल्डन कर लें इन मसालों के साथ और हल्का सा छींटा दे लें ताकि प्याज का कलर जो है वो निकल के आ जाए। इसके बाद हम इसके अंदर गोश्त ऐड करेंगे। मैं यहाँ पे 1 केजी लेग और थाई का इस्तेमाल कर रही हूँ, आपको जो पोर्शन पसंद हो वो आप ऐड कर लें। 1 केजी गोश्त ऐड करने के बाद इसको भी हम अच्छे से गोश्त के साथ 2 से 3 मिनट फ्राई करेंगे और फिर हम इसके अंदर ऐड करेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। यहाँ पे मैंने 1 टेबलस्पून लहसुन और 1 टेबलस्पून अदरक का पेस्ट बना के रखा हुआ था, वो इसके अंदर ऐड करेंगे और इसके साथ भी गोश्त को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। 2 से 3 मिनट मज़ीद फ्राई करने के बाद मैं इसके अंदर ऐड करूँगी 1 स्लाइस किया हुआ टमाटर और साथ में 2 से 3 हरी मिर्चें। हरी मिर्चें मैं काट के नहीं डाल रही, साबुत ही डाल रही हूँ ताकि खुशबू के लिए, क्योंकि सिर्फ डाल रही हूँ। ठीक है, तो 1 टमाटर और 2 से 3 हरी मिर्चें डाल के इसके साथ भी हम गोश्त को फ्राई कर लेंगे। मज़ीद 1-2 मिनट फ्राई करने के बाद हम ऐड करेंगे इसमें 2 से 3 टेबलस्पून दही के और इसके साथ फिर से हम गोश्त को भून लेंगे। इसके बाद हम इसके अंदर नमक और कुटी हुई लाल मिर्ची ऐड करेंगे। मैं यहाँ पे 2.5 गिलास चावल के बना रही हूँ, तो मैंने 2.5 चम्मच 2.5 टीस्पून जो है वो नमक के ऐड किए और 1/2 टीस्पून रेड चिली फ्लेक्स का ऐड किया है। रेड चिली फ्लेक्स ऑप्शनल है, अगर आप ज़्यादा स्पाइसी नहीं खाते तो इसको ओमिट कर सकते हैं। गोश्त को बहुत अच्छे से फ्राई करना है सारी चीज़ें डाल के, यहाँ तक कि इसका मसाला जो है वो अच्छे से भून जाए। गोश्त भी देखें कलर उसने अपना चेंज कर लिया है और अब हमने इसमें शामिल कर दिया है पानी। 2.5 गिलास के हिसाब से मैंने 1.5 गुना पानी इसके अंदर डाला है। ठीक है जी, आप जितने चावल इसके अंदर ऐड करें 1.5 गुना पानी का इस्तेमाल कीजिएगा। चावल मैंने तकरीबन 20 मिनट पहले भिगो के रख दिए थे, अब वो इसके अंदर 1 से 2 बॉयल आने के बाद शामिल कर देंगे और कवर करके इसको 2-4 मिनट पका लेंगे। उसके बाद हम इसके अंदर 1 टीस्पून कुटा हुआ गरम मसाला वो ऐड कर देंगे और फिर से इसको कवर करके 2-4 मिनट पका लेंगे और जब पानी थोड़ा सा रह जाए तो फिर हम इसको हल्की आंच पे दम पे रख देंगे। 15 मिनट का मैंने इसको दम दिया और उसके बाद 5 मिनट इसको चूल्हा बंद करके छोड़ दिया है। तो लीजिए हमारा मज़ेदार सा चिकन पुलाव तैयार है। इसको हम डिश आउट कर लेते हैं। इसको मैं आपको थोड़ा सा करीब से भी दिखा देती हूँ कि कैसे खिले हुए और बेहतरीन से चावल तैयार हुए हैं। ये सारे टिप्स और ट्रिक्स जो मैंने आपको बताए हैं ये आप ज़रूर फॉलो कीजिए, आपके भी चावल इंशाल्लाह इसी तरह से बेहतरीन बन के तैयार होंगे। तो एंजॉय कीजिए आज की रेसिपी। हमें दीजिए इजाज़त नेक्स्ट वीडियो तक के लिए, तब तक अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।